हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम सीखेंगे बर्ड्स नेम यानी कि पक्षियों के नाम। तो फ्रेंड्स, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे चैनल के आने वाले हर वीडियो आपको पहले मिल जाए। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पीकॉक मोर, पीहन मोरनी, डक बतख, पैरट तोता, पिजॉन कबूतर, आउल उल्लू, बर्ड चिड़िया, स्पैरो गौरैया, क्रो कौआ, मैना मैना, फाल्कन बाज, काइट चील, हैन मुर्गी, कॉक मुर्गा, कुकू कोयल, बल्चर गिद्ध, स्वान हंस, हॉकुकू पपीहा, क्वाइल बटेर, डव भागता। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें।